हेलो फ्रेंड्स। आज और एक वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करूँगा। एचपी का कीबोर्ड है, 100 सीरीज का है। मैंने परचेस किया था अमेजोन से। बाय करना चाहते हो, वीडियो नीचे लिंक दे रखा हूँ, वहाँ से जाके चेक कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पैकेट काटने के बाद ऐसे बॉक्स आता है। देखिए, एचपी कीबोर्ड 100 का है। चारों तरफ एचपी कीबोर्ड 100 का है। मेन प्राइस देखिए, 800 रुपया का है। चारों तरफ एचपी का लोगो मिलता है। यूएसबी पोर्ट के साथ आता है। इसमें सपोर्ट करता है विंडोज 7, विंडोज 8, विंडोज 8.1, विंडोज 10 सपोर्ट करता है। इसका वेट है 409 ग्राम का है। बॉक्स ओपन करने के बाद इसमें मिलता है प्रोडक्ट का डिटेल्स पेपर, और एक मिलता है वारंटी कार्ड का पेपर। कीबोर्ड पॉली पेपर के साथ आता है। मैंने पेपर से निकाल दिया। देखिए, इसमें यूएसबी पोर्ट 2.0 के साथ आता है। कीबोर्ड देखिए, थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ। कीबोर्ड के पीछे एचपी का ब्रांडिंग मिलता है। एक कीबोर्ड टाइपिंग के लिए अच्छा है, गेमिंग के लिए थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। कीबोर्ड का कीपैड साउंड कम है। कीबोर्ड अच्छे से देख सकते हो। मेरे को प्राइस पड़ा था 469 का। देखिए, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ। यानी 469 रुपये का प्राइस पड़ा था। मैंने अमेजन से खरीदा था। बाई करना चाहते हो, लिंक नीचे दे रखा हूँ, वहाँ से जाके चेक कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। पास से बेल आइकन को क्लिक कीजिए और ऑल कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट और वीडियो में।